ये सीन कुछ ऐसा है, हम सब गाना गाएंगे एक एक बारी। लक्ष्य खो गया मुझे लग रहा है भाई और कोको भाई बहुत ज़्यादा तेज़ खराटे लेते हैं भाई। और भाई को देखो बारिश खत्म हो चुकी है। हेलो ब्रोडीज, व्हाट्स अप और चेक इट आउट गाइस। भाई कोको भाई हैं हमारे साथ में और घूमने जाना है इन्हें, और बारिश का मौसम है। वाटर स्पीड भाई बारिश के मौसम में, अगर मैंने इसे छोड़ दिया तो खुद चला जाएगा। आखिरी में इतनी काट रहा था घर पे, लेकिन अब कुछ करने को तैयार नहीं है, इधर उधर टोल रहा है। एंड बाकी गाइस 2 दिन हो गए बैड वेदर दिखाते हुए, लेकिन आज फाइनली बारिश दिखाई दी मैंने। और भाई कुछ नहीं खाने को तैयार है। देखो ब्रेड भी छोड़ दी ऐसी, और बाहर 2 कटोरे में खाना पड़ा है भाई का, वो भी नहीं खा रहा। मैगी खाएगा? मैगी बनाइए, मैगी खाएगा। एंड भाई बता दूं कि नाश्ता हो गया है ओवर, और अब नहाने जाने की बारी आ चुकी है भाई। हालांकि मैंने नाश्ता कर लिया है पहले नहाने से ही, लेकिन क्या कर सकते हैं भाई, भूख लग रही, भूख के सामने कुछ नहीं दिखता, नहाना धोना मेरा तो यही सीन रहता है। अब जाऊँगा नहाने, फिर मिलते हैं। एंड गाइस रेडी हो चुके हैं भाई नहाने के बाद, कुछ ऐसे हाल हैं बालों के। और भाई को देखो बारिश ख़त्म हो चुकी है तो अब बहुत सूखने लगा है धीरे धीरे। और कोको भाई को पता नहीं क्या हो गया है, आज सुबह से कुछ खा नहीं रहे। क्यों कोको भाई, क्यों नहीं खाना? कुछ तो खा लो, बंद का पैकेट भी उधर ऐसे ही पड़ा है, बाकी कुछ खा ही नहीं रहा भाई सुबह से। और भाई एक मज़े की चीज़ बताऊं तो आज बताने का मौका मिला कि भाई कोको भाई सो रहे हैं, और कोको भाई बहुत ज़्यादा तेज़ खराटे लेते हैं भाई सोते हुए। सुनाता हूँ अभी आवाज़, देखो वो सो रहा नीचे, हो रहा, अभी सुनाता हूँ, रुको। मतलब देख रहे हो भाई, इतनी तेज हमारे घर में कोई भी खराटे नहीं ले रहा है जितनी तेज ये लेता है। अब पहली बात तो खराटे ही नहीं लेता कोई। एंड गाइस अब ये सोचा जा रहा है कि जाना कहाँ है भाई, क्योंकि बाहर हो रही है बारिश और मैं तो कोको भाई के साथ अंदर ही मौज ले रहा हूँ। कुछ कहना चाहेंगे? अरे भाई काटना नहीं चाहेंगे, कहना चाहेंगे। भाई यार क्या कर रहा है ये। और भाई इसे इतनी गंदी आदत पड़ गई है, ये दूध सब इसके हाथ से पिएगा। और भाई जो खाना वाना खाना हो वो भी, ये देखो वो अभी लाई है तो पी रहा है, नहीं तो सुबह से इसने ऐसे ही छोड़ रखा था, बदतमीज़ कहीं का। और भाई पूरे रास्ते बहुत ज़्यादा बारिश मतलब कीचड़ मिलने वाली है बारिश की वजह से। लेकिन भाई कुछ भी कहो, फीलिंग तो एकदम मस्त आ रही है, ठंडी ठंडी हवा चल रही है। भाई देखा जाए वैसे तो मनी भाई का घर ज़्यादा दूर भी नहीं है, क्योंकि भाई वैसे अगर मैं आदत पड़ गई है स्कूटी वगैरह से जाने की, लेकिन अगर पैदल भी जाया जाए तो आराम से पहुँच जाएंगे कम से कम 5 से 10 मिनट में। बैल तो बजा दिए भाई, आने वाला हो। अब भाई ये पहले से ही रेडी रहता है, जब भी मैं इसके घर आता हूँ तब भाई व्लॉग करेंगे मनी भाई। अरे यार तो नींद आ रही है तो मैं क्या कर सकता हूँ, तुझे नींद आ रही है तो मैं कुछ नहीं कर सकता, मैं तुझे फेंक के मार दूंगा। और भाई मनी भाई भी यहाँ पे आलस में ही पड़े हैं, यहाँ पे सो रहे थे, मैंने उठा दिया। भाई क्या करेगा सो के, मैंने बोला इससे इतने हम मौज ही काटेंगे। पूरे दिन तो ऐसे ही पड़ा रहता है, सोता रहता है, ना सुबह घूमने जाएगा ना कुछ करेगा। 4 बजे आया था भाई तू, तो 5 बजे हैं तो क्या हो गया अभी तक कुछ नहीं करा। ये भी कहीं नहीं जा रहा, अभी मैं भी कहीं नहीं जा रहा, क्योंकि वैसे भी बारिश हो रही है आपको पता ही है। जैसा कि मैंने बोला था, मैंने सोचा था कुछ कर लेंगे आके, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ तो कर ही लेंगे, अकेले तो क्या ही करते घर। कहाँ है मिला, कहाँ है लक्ष्य? भाई पता नहीं, मुझे तो दिख ना रहा भाई, इधर भी नहीं है इधर भी नहीं है। लक्ष्य खो गया मुझे लग रहा है। भाई तू भी खो जा, अब क्या करेगा तू यहाँ पे। बन गई मैगी, अधर भाई ने मैगी बनाई यार, भाई मस्त मैगी बन गई है, बढ़िया बन गई, आ जा। क्या हो गया? कैसा है डेट? इतना सारा तो मैगी मसाला डाल। हाँ मैंने क्या थी लक्ष्य यार मैगी। वाह भाई तुम्हारी शक्ल देख के मन नहीं कर रहा। वाह भाई वाह, लेकिन मेरे तेरी शक्ल देख के मेरा बहुत मन कर रहा है। इसी बात में तुझे खिलाऊंगा एक बाइट। बोलो एक बाइट जुबा केसरी वाली। अरे लव यू कह दे। अच्छा तो फिलहाल हम सबके साथ बाहर आ चुके हैं। लक्ष्य एंड अथर भाई डिस्कस कर रहे हैं कॉलेज के बारे में, क्योंकि हमें खुद नहीं पता भाई हमारा कॉलेज क्या होने वाला है, क्या सीन है, सबका ऐसे ही चल रहा है, हमारा क्या। एंड गाइस दैट्स अ सीन, सीन है भाई गजब। भाई लक्ष्य को भाई पुरानी मेमोरीज याद दिलवा रहे हैं, लेकिन भाई की याद ही नहीं आ रहा कुछ, पता नहीं क्या कर रहा है। स्कूल की बात है, माना स्कूल से निकल चुका है, मतलब स्कूल खत्म यादें खत्म। नहीं माना स्कूल से निकल चुका है, लेकिन भाई ये थोड़ी सब भूल जाएगा। तो गाइस फिलहाल पार्क का रास्ता हमने पीछे छोड़ दिया, हम जा रहे हैं आज आगे देखते हैं कहाँ रहता है सीन। तो गाइस ये है प्लेस, यहाँ पे मजा आएगा, यहाँ पे ठीक है भाई, पार्क से ज्यादा सीन अलग भी हो जाएगी थोड़ी सी। पहले हम यहीं आते थे जब पार्क नहीं बना था। 30 फरवरी भाई, मतलब अभी तक भी बर्थडे की तारीख, कल भी मैंने ब्लॉग में बताया था ऐसे बर्थडे की तारीख।
लक्ष्यर की बर्थडे ध्यान नहीं है। दावत से मतलब है ना तूने विश करा, ना तूने विश करा, तू रहने दे, ना तूने विश करा भाई बंदे को, मतलब तूने नहीं खाई दावत, बता दे, तूने नहीं खाई दावत, नहीं तो तुमने क्यों खाई फिर? मैं तो खाऊंगा, मैंने विश करा है, तूने करा? हाँ करा था। हाँ दिखा कैसी था, इसने भी नहीं करा विश। कोई नहीं भाई, ये सारे के सारे ऐसे ही हैं एक तरीके से। लक्ष्यर का बहुत पुराना रिश्ता है इनसे। चल रहे थे मनी है ना? हाँ यार, जनवरी में कोई एग्जाम ना थे भाई, खत्म हो गया था जनवरी में कोई एग्जाम ना थे। हाँ लक्ष्यर देख ले, और मेरी बर्थडे एक ही दिन समझ रहे देख ले। तो गाइस फिलहाल का सीन कुछ ऐसा है, हम सब गाने गाएंगे एक एक बारी, डिसाइड ऐसा हुआ है भाई। लक्ष्यर की पीठ के पीछे पहले वो कर लेंगे रैंकिंग, और उसके बाद हम गाना गाएंगे एक एक बारी। मस्त मौसम हो रहा है, एकदम मस्त वाइब्स लेंगे। एंड गाइस यहाँ पे आते थे हम एक्सरसाइज करने, पहले जब से पार्क बनाए तब हम पार्क में जाने लग गए, लेकिन यहाँ पे पहले ऐसा कुछ नहीं था। ये जो पोल वोल खड़ा है, हम मतलब एक लकड़ी का डंडा था उस। तो गाइस ये जगह सही है बिल्कुल। चल शुरू कर। किसकी है ये? लक्ष्यर की। अबे ये किसकी है? ये पक्का? लक्ष्य रुक जाओ, शुरू से कर ले फिर, या फिर ये लक्ष्य की है वो। चल ये किसकी? ये अथर की। हाँ ठीक है। ये किसकी? कह रहा मेरे साथ चीटिंग कर रहे हो तुम। ये तो किसकी? सीन कुछ ऐसा है कि अब मेरे पे आई फर्स्ट चांस, तो मुझे डिसाइड करना है कि गाना मैं कौन सा गाऊंगा। तो तुम सजेस्ट करो भाई थोड़ा सा। कोई सा भी गा ले भाई, कोई सा भी गा ले भाई, मर्जी है तेरी। मैं गाऊंगा गुलाबी आंखें। शुरू कर। अब सबके साथ एक साथ आ जाओ ना सब। अरे मैं गा गा लो लूंगा। ना। हाँ मैं गा लूंगा, तो इधर को आ जाओ साथ तो आ जाओ। अरे यार शर्मा एंड दैट्स आवर स्टेज। तो अब शुरू करते हैं गाना। नाइस। गुलाबी आंखें जो तेरी देखी, शराबी ये दिल हो गया, संभालो उसको ओ मेरे यारो, संभलना मुश्किल हो गया, आगे का नहीं। और भाई मेरी चांस ओवर, तो कैसा लगा बताना जरूर। बाकी अथर भाई और लक्ष्यर भाई हैं यहाँ पे वाइब्स देने के लिए। बाकी अब चांस आई है मनी की, मनी की चांस आई है। मनी भाई रेडी? चलो रेडी। मनी भाई ऑल सेट? गेट सेट गो। ओके, तो कौन सा गाना गाओगे आप? मैं गाऊंगा शायद। हैं? शायद। ये कौन सा गाना है? समझ गए हम तो। चलो चलो चलो। 3 शायद कभी न कह सकूं मैं तुमको, कहे बिना समझ लो तुम शायद, शायद मेरे ख्याल में तुम एक दिन मिलो मुझे कहीं पे गुम, शायद जो तुम ना हो रहेंगे हम नहीं, जो तुम ना हो वेरी गुड। हम भी हम नहीं, न चाहे कुछ तुमसे ज्यादा तुमसे कम नहीं, जो तुम ना हो रहेंगे हम नहीं। वेरी गुड। अब तो गाली बजा दो, अब तो मजा आ गए। सारी भाई की बारी है मेरी। हाँ लक्ष्यर की तीसरी बारी है। लक्ष्यर तू भी गा ले भाई। भाई दोनों साथ मिलके गाएंगे। चल एक ये काम कर लो भाई, ये तो चीटिंग कर रहे हैं। टाइम सेव होगा ऐसे करके। दोनों गा लो चलो एक साथ। चलो फाइनली रेडी हो गया है ये गाने के लिए। लक्ष्यर भी रेडी है, कौन रेडी भाई? लक्ष्यर भी रेडी है, ये भी रेडी है। अब भाई लिरिक्स सेट कर रहा है बस। चलो शुरू करते हैं। अभी नहीं। लक्ष्यर शुरू करें फिर? नहीं भाई। मतलब तू तो अलग गाएगा, ये अलग गाएगा। लक्ष्य भाई तू प्रेशर डाल रहा है मुझ पे। अरे भाई चलना, चल ठीक है, नहीं डाल रहे, कुछ नहीं कह रहे, जल्दी। भाई एक गाना तेरा तेरा मुझे जिक्र। खोने के बाद एक दिन तुम मुझे याद करोगे, फिर देखना मिलने की मुझसे तुम फरियाद करोगे। बस। वाह भाई वाह। चलो कुछ तो गाया भाई ने, कुछ तो गाया, बढ़िया गाया भाई। ये मनी भाई लक्ष्यर की बारी आ गई। कौन सा गाना मनी गा रहा है? भीगे होठ तेरे, तो नहीं गाया। और ये कौन से पंकज सर सिखाते थे? प्यासा दिल। ऑन द सेट लक्ष्य गर्ग और फाइंडिंग लिरिक्स। भाई लिरिक्स देख के गा लेगा, कोई बात नहीं, लेकिन गाए तो गाना नहीं आता। कोई बात नहीं, जितना आता है भाई उतना ही। यादों के पुराने एल्बम में
छुपा के रखे हैं हमने वो दिन, गुल्लक में पड़ी चवन्नी सी बचा के रखे हैं हमने वो दिन। ना किसी मंजिल की फिक्र थी जिंदगी, जीने की उम्र थी, दोस्ती और दोस्तों से उधारी के दिन थे, वो दिन भी क्या दिन थे हो बस। हो वेरी गुड। एंड गाइस फिलहाल काफ़ी मज़ा आया और लक्ष्य ने भी बहुत बढ़िया गाया। और कमेंट करके ज़रूर बताना किसकी वॉइस सबसे बढ़िया लगी, मनी को छोड़ के। भाई मनी भाई हमारे प्रोफेशनल सिंगर है, हम तो ऐसे ही हैं थोड़े ठाली वाली। तो गाइस काफ़ी करीब आ चुके हैं CBSE वाले CUET एग्ज़ाम्स, तो देखते हैं क्या सीन रहता है। बाकी तैयारी तो ज़ोरों शोरों से चल ही रही है, आपको पता चल ही रहा है। तो जैसा भी है फ़िलहाल बहुत सही जा रहा है। बस आपकी दुआएं बनाए रखो अपनी और कृपा बनाए रखो तो और भी बढ़िया रहेगा सीन। बाकी चैनल को लाइक कर देना, जो वीडियो को शेयर कर देना और सब्सक्राइब भी कर देना भाई। फिलहाल आज का सीन काफ़ी बढ़िया रहा भाई, सब लोग ने गाने वाने गाए, मज़े करे हमने शाम। तो बस इतना ही आज के लिए, मिलते हैं जल्दी गाइस नेक्स्ट ब्लॉग में। अभी के लिए टाटा बाबा।